नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पवित्राय गर्भ संस्कारम में। प्रिय भक्तों, संतान प्राप्ति एक ऐसा सुख है जिसे शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। हर दंपति का सपना होता है कि उनके घर में बच्चे की किलकारी गूंजे, लेकिन कई बार इसके लिए लंबा इंतजार करना पड़ता है। हालांकि आज विज्ञान ने इतनी तरक्की कर ली है कि विज्ञान की मदद से संतान सुख प्राप्त कर सकते हैं। कई बार संतान प्राप्ति के लिए लोग डॉक्टर, नीम हकीम और न जाने कहां कहां नहीं भटकते, लेकिन बावजूद इसके आपको वो खुशी नहीं मिल पाती जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। लेकिन हिंदू धर्म में कई ऐसे मंत्र और जप मौजूद हैं जो कि संतान प्राप्ति के लिए बेहद ही लाभदायक साबित हो सकते हैं। अगर आप डॉक्टरों के चक्कर में पड़कर परेशान हो गए हैं और कोई बीमारी न होने के बाद भी संतान सुख प्राप्त नहीं हो रहा है, तो आप केवल एक मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का जाप करने से आपके घर में बच्चे की किलकारी गूंजेगी। आज हम जो मंत्र आपको बताने जा रहे हैं इसे गोपाल मंत्र कहते हैं और यह मंत्र आपको संतान प्राप्ति का सुख देगा। इस मंत्र को आपको अपने मोबाइल फोन पर 108 बार श्रवण करना है। यदि उससे ज्यादा भी करना चाहे तो मोबाइल को दोबारा चला दे। याद रहे, इस मंत्र का रोजाना 108 बार श्रवण करना चाहिए। मंत्रों को पूरा 108 बार श्रवण करने पर ही आपको लाभ होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पवित्राय गर्भ संस्कारम को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। हर हर महादेव। मंत्र इस प्रकार है। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ओम बाल शिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि
तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्। ॐ बालशिवाय विद्महे कालीपुत्राय धीमहि तन्नो बटुक प्रचोदयात्।